ये क्या है? ये तो दो दो टिप्पर यानी कि डंपर। वाह, ये तो बहुत वाटर है, डंपर नहीं जा पाएगा। चलो जेसीबी जेसीबी से वाटर को निकालते। वाह, हो गया हमारा जेसीबी, देख सकते हो। चलो डंपर को लेके चलते। वाह, ओ वाह, अरे क्या हेलीकॉप्टर गिर गया। ओ नो नो, चलो इसे सीधा करो। वाह, और एक जैसी हेलीकॉप्टर देख सकते हो। और क्या है? पुलिस कार, ऑटो रिक्शा, डायनासोर। वाह, ये देखो मिनी कार। वाह, और क्या है? एलिफेंट। चलो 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 चलो। वाह, ये क्या है? डायनासोर। चलो यार, एक स्कूटी, बहुत सारी कार है हमारे पास। ये देखो छोटा सा ट्रक। वाह, ये देखो क्रेन, ये देखो आर्मी टैंकर, बहुत सारी कार है हमारे पास। ऑटो रिक्शा और एक डायनासोर। वाह बच्चों, ये देखो पुलिस कार, बहुत सारी कार है हमारे पास। वाह, देख सकते हो बच्चों। ये देखो एक मिनी हाउस। वाह, इसका गेट खुलता है। वाह बच्चों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना।